हेलो। अब आपको जो हमारी नई गाड़ी आएगी उसका रैंडमली जो नंबर होगा वो आपको गैस करना है, गाड़ी के फर्स्ट डिजिट का। फिर हम बाद में देखेंगे कि किसका गैस एक्चुअली में सही निकला। हम तीनों गैस करेंगे, फिर अगली वीडियो में बताएंगे शॉर्ट में। अब आप गैस करो पापा, एक डिजिट ऐसे अब रैंडमली आपको बताना है। 4। ठीक है मम्मी, अब आप अपना बताओ रैंडम गैस। 2। मैं बोलती हूँ आपने बोला 4 2, मैं बोल देती हूँ 5। चलो ठीक है, रुको मैं मेरा गैस है 5। देखते हैं अब किसका सही में आएगा, उसके बाद अगले शॉट में बताएंगे। बाय।